दोस्तों ये जुपिटर बाइक स्कूटी है। इसके इंजन की साइड से एबनॉर्मल साउंड थी, इसके लिए इसका पूरा क्लच और गियर बॉक्स खोला गया था चेक करने के लिए। गियर बॉक्स में लीकेज भी था। बेरिंग इसके सही मिले हैं। इसके क्लच में इशू मिला है। क्लच के पुराने रोलर वेरिएटर ये थे, रोलर भी कटे पड़े हैं, वेरिएटर भी कटा हुआ है। नए रोलन के वेरिएटर रोलर दोनों ये रखे हैं। प्लस इसकी नई सील दोनों लीकेज थी, नई सील डलेंगी। इस गाड़ी के फिटमेंट की बात की एक वीडियो आपको अभी थोड़ी देर बाद मिल जाएगी, स्टार्ट हो गई। गाड़ी में बहुत ज़्यादा एबनॉर्मल साउंड थी।